तो क्या हाल है आपके? अब 15 दिन में 16 लड़के बदलने वाली लड़कियां भी मेरे कैरेक्टर पे उंगलियां उठा रही है। तो अब पैर उठाए, लेकिन तू तो पैर जितना ही है। गिरना ही था तो किसी बिल्डिंग से गिर जाते। यूं मेरी नजरों से गिरने पर क्या मिला तुम्हें? अगर यही नजर अपनी पढ़ाई में लगा देता ना तो ये सब नहीं करना होता। मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। मुझसे बहुत प्यार आप जैसी बहुत करती है। तो किसने कहा था मोमोज की रेडी पे काम करने के लिए? समझ रहे हो? रोहित भाई जी अब किसे चाहिए? फिलहाल तो नहीं चाहिए। लेकिन तेरे भाई को कौन समझाएगा?